हेलो एवरीवन वेलकम टू बायो नॉलेज। लास्ट क्लास रे हमर पढ़ाई हार्ट रो इंटरनल स्ट्रक्चर विषय रे गोटे क्वेश्चंस भी दिया है तुमर वीडियो शॉर्ट रे तार आंसर तुमको कहुई 24 आवर भितर दब। तो आज तुमर पढ़ा हम कौन ना कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट। तमाने हार्टटा आमर जो बीट्स करुची पर मिनिट्स रे आउ कंट्राक्शन रिलैक्सेशंस होची तार ओरिजिनेशन केमती होची दैट इज नोन एज कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट। तो देखो द ह्यूमन हार्ट हैज इंट्रिंसिक सिस्टम whereby the cardiac muscles are automatically stimulated to contract without the need of a nerve supply from the brain। तो आमर जो ह्यूमन हार्ट अच्छी सेटा होची मायोजेनिक हार्ट आउ इनवर्टिब्रेट्स रे जो हार्ट देखा जाए ताको आमे कहूचे न्यूरोजेनिक हार्ट। तो मायोजेनिक हार्ट जेहेतु अच्छी से मसल्स रो ही तार बीटटा जेनेरेट हुए आउ कौनसी नर्भस सिस्टम एठी इन्वॉल्व हुए नहीं ହେଲା। तापरे पळे आसो स्ट्रक्चर को देखो स्ट्रक्चर रे कौन देइची ना आमर डायग्राम रे चारिटा जिनस रहिची कंडक्टिंग सिस्टम रे कौन कौन ना गोटे होची एसए नोड, सेकंड वन इज एवी नोड, थर्ड वन इज पर्किंजे फाइबर, लास्ट वन इज एट्रियोवेंट्रिकुलर बंडल। तो आमे जो एसए नोड एवी नोड कहूचे तार फुल फॉर्म कौन ना एसए नोड माने होची आमर साइनो ऑरिकुलर नोड। देखो डायग्राम रे साइनो ऑरिकुलर नोड कोठी दिया है लेबलिंग। तो साइनो ऑरिकुलर नोडटा आट्रिया रे बा ऑरिकल्स रो राइट साइड रे देखा जाए जोठी की आमर हार्टबीट ओरिजिनेट हुए आउ आट्रियाटा कंट्राक्शन किए करोची ना एसए नोड करोची। देखो एठी कौन लेखा गई जाइची ना साइनो आर्टेरियल नोड इज ए स्मॉल मास ऑफ स्पेशलाइज्ड सेल्स इन द वॉल ऑफ राइट एट्रियम नियर द ओपनिंग ऑफ सुपीरियर वेना कावा। सुपीरियर वेना काभार ठीक पाखापाखी राइट साइड एट्रियम रे एसए नोडटा अवस्थित ताकू पेस मेकर बोली मध्य कहा जाए काहेकि ना से फर्स्ट इम्पल्स जेनेरेट करे इन द आट्रिया। तापरे पळे आसो एवी नोड। एवी नोड रो फुल फॉर्म कौन आट्रियो वेंट्रिक्युलर नोड जोटा कि वेंट्रिकल्स आउ आट्रिया रो ठीक मध्यवर्ती एरिया रे रहिची आउ ताकू लागी कि पर्किंजे फाइबर रहिची। देखो लेखा जाइची पर्किंजे फाइबर आ बंडल ऑफ हिश। देखो ब्लैक कलर दुईटा पार्टीशन लाइन अच्छी से पार्टीशन लाइन को कहा जाउची बंडल ऑफ हिश आउ जो तुमर वेन्स भलिया दी साइड रे वेंट्रिकल्स रे रहिची ताकू पर्किंजे फाइबर्स बोली कहा जाए। तो एवी नोड रो काम होची वेंट्रिकल को कंट्राक्शन कराए, एसए नोड रो काम होची ऑरिकल्स को कंट्राक्शन कराए, बंडल ऑफ हिस जो अच्छी सेटा होची दुई साइड वेंट्रिकल को स्प्रेड हेची जे की कंट्राक्ट करिबारे हेल्प करूची। पर्किंजे फाइबरटा मध्य रहिची सेई जगह रे वेंट्रिकल्स रे सीए मध्य कंट्राक्शन रे हेल्प करूची एवी नोड को। तो दिस इज द कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट। तापरे पळे आसो कार्डियक साइकिल। तो कार्डियक साइकिल आमे मीनिंग कौन कहा जाउची एटी ना इट इज द इवेंट ड्यूरिंग व्हिच वन हार्टबीट और वन साइकिल ऑफ कंट्राक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ कार्डियक मसल ऑकर्स। तामाने एटा गोटे साइक्लिक इवेंट जोटा कि गोटिए हार्टबीट रे गोटिए कंट्राक्शन और रिलैक्सेशन पाई केते टाइम लागुची ताकू आमे कहूचे ना कार्डियक साइकिल। द टाइम ऑफ कार्डियक साइकिल इज इन रिवर्स रेशियो ऑफ द रेट ऑफ हार्टबीट। In men, the heart rate is about 72 times per minute. Therefore, time of a cardiac cycle is 60 per 72 is equal to 0.8 second approximately. तो एठी कुहा हेची कौन ना कार्डियक साइकिल रो टाइमिंग टा केते अछि ना 60/72 जोटा कि 0.8 सेकेंड अप्रोक्सीमेटली। ता भितरे चारिटा इवेंट हुए कौन कौन ना गोटे होची आट्रियल इवेंट्स आउ गोटे वेंट्रिकुलर इवेंट्स। आट्रियल इवेंट्स रे रहिची आट्रियल सिस्टल आट्रियल डायस्टल सेही भलिया वेंट्रिकल्स रे रहिची वेंट्रिकुलर सिस्टल वेंट्रिकुलर डायस्टल। आट्रियल सिस्टल होची 0.1 सेकेंड, आट्रियल डायस्टल होची 0.7 सेकेंड, वेंट्रिकुलर सिस्टल होची 0.3 सेकेंड, वेंट्रिकुलर डायस्टल होची 0.5 सेकेंड।
तो यही भाया चारिटा इवेंट रही आमर कार्डियाक साइकिल भितर। तापर पड़े आस नेक्स्ट तुम हेडिंग अच्छी हार्ट साउंड। आमर जो हार्टबीट हुए जहाद्वारा कि हार्ट साउंड हुए, तो हार्ट साउंडटा केमिति हुए ना द बीटिंग ऑफ हार्ट प्रोड्यूसेस characteristics of sounds which can be heard by placing the ear or stethoscope against the chest. The two sounds are produced per heartbeat, that is love and dub. ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ଡକ୍ଟର ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପ ଆଣିକି ତୁମର ଚେଷ୍ଟ ପର୍ସନରେ ହାର୍ଟବିଟ୍ को ଚେକ୍ करे, ସେଇ ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପରେ ଦୁଇଟା ସାଉଣ୍ଡ ତାକୁ ଶୁଭେ, ସେଇଟା ହେଉଛି ଲଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଡବ୍। ତାହାର ଯେଉଁ ହାର୍ଟବିଟ୍ର ସାଉଣ୍ଡ ଅଛି ଡିଫରେନ୍ସ ଅଛି, ସେଇ ହାର୍ଟ ସାଉଣ୍ଡର कौन कौन डिफरेंस रही ता विषय एठी लेखा है। देख फास्ट हार्ट साउंड कौन देइछि ना इट इज प्रोड्यूस्ड बाय द क्लोजर ऑफ बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड भाल्व। जेते बेले हमर राइट साइड रे जो भाल्व थाए ताको ट्राइकस्पिड भाल्व कहा जाए हार्ट रे, लेफ्ट साइड रे जो भाल्व थाए ताको बाइकस्पिड भाल्व कहा जाए। सेही दुईटा भाल्व जेते बेले क्लोज हुए सेते बेले फास्ट हार्ट साउंड आसे। सेकेंड हार्ट साउंड को पढ़े आस कौन लिखा है ना इट इज प्रोड्यूस्ड बाय द क्लोजर ऑफ आयोटिक एंड पल्मोनरी सेमिलुनार भाल्व। तो देखो जो वेंट्रिकल को लंग्स को जीवाई गोटे ट्यूब थाए ताकू आम पल्मोनरी आर्टेरी कहूचे। आउ गोटे अच्छी तुम वेंट्रिकल बॉडी सिस्टम को जो विशुद्ध रक्त जाए बा तुम ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाए सेटा होची आयोटा बोली कहा जाए। सेई जगार सेमिलुनार भाल्व थाए सेटा क्लोजर हेबा टाइम रे सेकेंड हार्ट साउंड शुभे। तापर पड़े आस फास्ट हार्ट साउंड सेकेंड पॉइंट इट इज लो पिच लेस लाउड एंड लॉन्ग ड्यूरेशन। माने यार पिच लो थाए साउंड कम हुए आ बहुत टाइम पर्यंत रुहे। किंतु सेकेंड हार्ट बीट साउंडटा कौन अच्छी ना हायर पिच तार थाए लाउडर थाए आ शॉर्ट ड्यूरेशन थाए। फास्ट हार्ट साउंड ड्यूरेशन केते अच्छी ना 0.15 सेकेंड। से भलिया सेकेंड हार्ट साउंड केते ड्यूरेशन अच्छी ना 0.1 सेकेंड। तो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकेंड हार्ट साउंड। थैंक यू।